सैमसंग मोबाइल साउंड प्रॉब्लम। सैमसंग मोबाइल स्पीकर है वो नॉट वर्किंग है, ऑडियो प्रॉब्लम आ रही है। सैमसंग का आपके पास कोई भी स्मार्टफोन है उसमें आपको स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है या फिर ऑडियो नहीं आ रही है, उसमें आपको प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है, तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। 100% आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं विदाउट किसी मनी के, यानी कि कोई रुपये खर्च नहीं करना है। इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। उसके बाद आप बिल्कुल सिंपल तरीके से अपने सैमसंग के किसी भी ओल्ड या न्यू स्मार्टफोन के अंदर साउंड की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले आपको क्या करना है, देखो सबसे पहले बेसिक सेटिंग होती है, वाल की सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको ये देखना है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे कभी कभी क्या होता है हमारी डू नॉट डिस्टर्ब की सेवा लग जाती है, तो वो आपको बंद कर देनी होगी। और यहाँ पे आपको इस तरीके से मिलेगा साउंड, तो साउंड पे आप क्लिक कर लेंगे। ये देख सकते हैं मैंने साउंड पे क्लिक किया। अब यहाँ पे रिंगटोन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ रिंगटोन आपकी ये देख सकते हैं इस तरीके से मिलेगी। इस तरीके से मैंने सेट कर ली, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा वॉल्यूम, तो वॉल्यूम पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको ये देखना है, ये देख सकते हैं, ठीक है, ठीक है। इस तरीके से फुल कर देना है। ये ऑप्शन इस तरीके से होगा तो इसे फुल कर देना, ठीक है, जैसे मैंने कर दिया, ठीक है। जैसे ये वॉल्यूम है, यूज़ वॉल्यूम की फॉर मीडिया बटन, ये देख सकते हैं मीडिया बटन है इस तरीके से। तो इसे आप इस तरीके से बंद है तो इसे ऑन कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे सब कुछ है पहले से ही, ठीक है। तो यहाँ साउंड की जो क्वालिटी एंड इफेक्ट है उस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपने साउंड की जो क्वालिटी है यहाँ पे आप, ठीक है, इस तरीके से कर सकते हैं, अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको अपने हिसाब से कर लेनी होगी, ये ऊपर नीचे भी होता है, ठीक है, इस तरीके से। तो मैं नॉर्मल कर देता हूँ जैसा था पहले से, इस तरीके से आपको कर लेनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे देखो, ये देखो इस तरीके से मिलेगा, इस पर आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, ये आपको करनी होगी। उसके बाद आप अपने फ़ोन का जो पावर वाला बटन है वो आप दबाएंगे। उसके बाद फ़ोन को यहाँ से एक बार रीस्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। रीस्टार्ट करने से भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। फिर भी सॉल्व नहीं हो रही तो आपको एक वेबसाइट की मदद लेनी पड़ेगी जिसका नाम है साउंड फिक्स। तो चलिए मैं क्रोम ब्राउज़र पर क्लिक करके सर्च करके आपको दिखाता हूँ क्या करना है। क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद सर्च करना है फिक्स माई स्पीकर, और इस तरीके से आप सर्च कर देंगे। उसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है, इस वेबसाइट पे। अब आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में बहुत तेज़ आवाज़ आएगी जिससे आपके फ़ोन में जो भी स्पीकर में डस्ट वगैरह होगी वो सभी हट जाएगी। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, ठीक है, इस तरीके से बहुत तेज़ आवाज़ आएगी, ठीक है। और यहाँ से जो भी पानी गया होगा, जो डस्ट गई होगी वो सारी बाहर निकल के आ जाएगी, ठीक है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे कुछ डस्ट है बाहर निकल के आई है, तो इस तरीके से आप करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये ऐसे निकल जाएगी, ठीक है। और आपकी जो प्रॉब्लम है विदाउट मनी के और किसी भी दुकान पे जाने की ज़रूरत नहीं, इसी तरीके से सॉल्व हो जाएगी। तो फिलहाल लेता हूँ उस वीडियो में विदा। अगर आप अपनी वॉल्यूम को और ज़्यादा इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर पे एक एप्लीकेशन होती है जिससे आपकी वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगी, जिसका नाम है वॉल्यूम बूस्टर, ठीक है। यहाँ वॉल्यूम बूस्टर डालेंगे, ये देख सकते हैं इस तरीके से एप्लीकेशन आ जाएगी। एक कोड उसकी डाउनलोडिंग है और कुछ इस तरीके से आपकी नॉर्मल आवाज़ तो इस तरीके से होगी, तो बूस्ट करने के लिए ये वाला ऑप्शन आप ऊपर कर देंगे। उसके बाद आपकी जो आवाज़ है फ़ोन की बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। जो मैंने आपको बताया वो 100% वर्किंग तरीका है। जय हिंद।